आज थी अमावस्या और हमने खाने में आज बनाई थी दम आलू की सब्जी और पूरी। मैंने नहीं बनाया था एक्चुअली, मम्मी ने बनाई थी सब्जी, मैंने सिर्फ पूरी बनाई थी। तो पहले मैंने सिर्फ पुच्चू के लिए 4 पूरी बनाई और उसका टिफिन पैक किया। फिलहाल मुझसे कुछ बोला भी नहीं जा रहा है, मेरा गला बहुत खराब हो रहा है सर्दी जुकाम की वजह से। तो पुच्चू को मैं सबसे पहले आज स्कूल तो छोड़ के आई है ना। पुच्चू घर से निकलते टाइम बहुत जिद करता है कि मुझे स्कूल नहीं जाना नहीं जाना, लेकिन धीरे धीरे अब उसे हैबिट हो गई है। देखो पहले वो रोता था स्कूल जाते टाइम, लेकिन आज उसने मुझे बाय बोल के अंदर गया, वो मुझे बहुत अच्छा लगा। फिलहाल मुझे सर्दी हो रही है इतनी भयंकर वाली, तो मुझे कुछ भी खाना अच्छा नहीं लग रहा है, बस चाय अच्छी लग रही थी। मैंने मस्त अदरक इलायची लौंग डाल के चाय बना रही थी, उसकी खुशबू भी बहुत अच्छी लग रही थी। एक बार चाय पीने से मन नहीं भरा तो मैंने दोबारा भी चाय बना ली, क्योंकि सर्दियों में जो सबसे अच्छी लगती है ना वो है चाय।